नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाज़िर हूँ आपके साथ एक नई जानकारी देने के लिए। तो दोस्तों, क्या आप जानते हो कि मीट पर्पज़ के लिए सबसे बेहतरीन बकरी कौन-सी है? तो दोस्तों, जो आप सामने देख रहे हो बकरा बोर नस्ल का, अफ्रीकन नस्ल का बकरा है, जिसका वज़न 1 क्विंटल से 1.5 क्विंटल तक चला जाता है। और इसकी जो फीमेल होती है ना दोस्तों, वो 3 महीने के अंदर बच्चा देने लायक हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप मोटी कमाई करना चाहते हो तो अपने फार्म पे बोर नस्ल की बकरी ज़रूर रखो, जिससे क्या है आपको दुगना फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, क्या आप बोर नस्ल की बकरियां अपने फार्म पे लाना चाहते हो? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।